जानलेवा कप सिरप केस में आधी रात को बड़ा एक्शन हुआ है। कोल्ड रिफ्ट सिरप बनाने वाली कंपनी श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स के मालिक रंगनाथन को मध्य प्रदेश पुलिस ने गिरफ्तार किया है। रंगनाथन की गिरफ्तारी तमिलनाडु के कोडाम्बक्कम में उनके घर से आधी रात को हुई है। यह ऑपरेशन पुलिस की स्पेशल टीम के साथ में स्थानीय अशोकनगर पुलिस भी इसमें शामिल थी। मध्य प्रदेश और राजस्थान में बच्चों की मौत को लेकर कोल्ड रिफ्ट को जिम्मेदार ठहराया जा रहा है। श्रीसन कंपनी तमिलनाडु के कांचीपुरम में स्थित है। एमपी में 21 जबकि राजस्थान में 11 बच्चों की मौत हो गई। इसके बाद तमिलनाडु, केरल, मध्य प्रदेश, पंजाब, अरुणाचल प्रदेश समेत कई राज्यों में इस कोल्ड रिफ्ट सिरप पर बैन लगा दिया गया था। बेटी जो यहाँ से गई थी छिंदवाड़ा से, उसके द्वारा जो श्रीशान फार्मास्यूटिकल्स के जो मालिक हैं रंगराजन, उनको जो है लेट नाइट उनको जो है राउंड अप किया गया और उनकी अरेस्टिंग की गई है। सर अभी क्या चेन्नई कोर्ट में पेश किया जाएगा, उसके बाद छिंदवाड़ा कब तक लाने? हाँ जी, अब जो प्रक्रिया है उसके आगे के उनका मेडिकल और बाकी की जो कार्रवाई है वो चेन्नई से करके उनको फिर यहाँ लाया जाएगा। हमारे संवाददाता रविश पाल सिंह इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ गए। रविश, गिरफ्तार कर लिया गया, एमपी कब तक पहुंच सकते हैं और अब किस तरह की आगे उन पर कार्रवाई होगी? देखिए, अभी आज तो चेन्नई में वो रहेंगे क्योंकि आज उन्हें पहले मेडिकल के लिए पहले अस्पताल ले जाएंगे, उसके बाद उन्हें मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाएगा और मेडिकल ग्राउंड्स के आधार पे ही मजिस्ट्रेट ये फैसला करेगा कि उन्हें ट्रांजिट रिमांड देनी है या नहीं, क्योंकि बाकी जो आपराधिक सबूत है वो पूरी तरीके से पुलिस के पास है, वो पुलिस के सपोर्टिव डॉक्यूमेंट्स हैं और पूरी तरीके से रंगनाथन के खिलाफ है। तो जाहिर सी बात है, कानूनी ग्राउंड्स पे अगर देखा जाए तो रंगनाथन को ट्रांजिट रिमांड पे भेजना ही होगा। हालांकि उससे पहले कानूनी प्रक्रिया होती है, मेडिकल ग्राउंड भी देखा जाता है, इसलिए ये देखना होगा कि ट्रांजिट रिमांड मिलती है या नहीं आज। लेकिन कानूनी प्रक्रिया के हिसाब से देखा जाए तो पुलिस सबसे पहले मेडिकल करा के ट्रांजिट रिमांड के लिए स्थानीय मजिस्ट्रेट के पास पेश करेगी और फिर उसके बाद छिंदवाड़ा लाया जाएगा। तो ये ट्रांजिट रिमांड आज मिलती है या कल के लिए मिलती है, ये बस अब देखने वाली बात होगी जब उन्हें कोर्ट पे पेश किया जाएगा। लेकिन आपको एक और बता दें, चौंकाने वाली जानकारी पूछताछ में मिल रही है पुलिस को। जानकारी ये मिली है कि अब तक जो माना जा रहा था कि ये सिर्फ मध्य प्रदेश भेजा गया है, ऐसा नहीं है। ये बड़ी खबर है क्योंकि अभी तक किसी ने ये खबर ब्रेक नहीं हुई थी और ये अब हम आज इसे सबसे पहले ब्रेक किया जब पूछताछ में खुलासा हुआ है कि ये कफ सिरप छिंदवाड़ा यानी मध्य प्रदेश के अलावा 2 अन्य राज्यों में भी गया है, उड़ीसा और पुदुचेरी। इन 2 जगहों पर भी ये सिरप भेजा गया है। तो कहीं ना कहीं ये दायरा अब और बढ़ सकता है, जांच का भी और खतरे का दायरा भी जो है वो बढ़ गया है, क्योंकि मध्य प्रदेश में अब तक इस सिरप को पीने से 21 बच्चों की जान जा चुकी है, जिनमें से 18 बच्चे छिंदवाड़ा के हैं, 1 बच्चा पांडुन्ना का है और 2 बच्चे बैतूल के हैं। यानी 3 जिलों के कुल 21 बच्चे अब तक मध्य प्रदेश में मौत के मुंह में समा चुके हैं और ये महज 4 सितंबर से लेकर बहुत बड़ी और हैरान करने वाली आपने जानकारी दी कि ओडिशा और पुडुचेरी में भी ये सिरप गया है। वहां पर भी संवेदनशील होने की अब आवश्यकता है।